Hello everyone, welcome to online class of biology. This is Pragati Pandey and today we are going to discuss the topic of biology, that is the circulatory system. So in this we are going to discuss the heart, veins and arteries. So students, the name of the chapter is our circulatory system. So if here it is written that our circulatory system, that means it will discuss about the circulatory system of human, right? Because there are many animals like fishes, birds, human, mammals, other mammals. So there is some sort of differences in all other organisms, but the condition of all human is same. So here we will discuss the circulatory system of human being, okay? So the name of the chapter is our circulatory system. So we will discuss the circulatory system of human being, in which we will deal with blood, lymph and the methods, the modes, how the circulation of blood, lymph and other things is proceeded in our body. So we are going to discuss all these things in this chapter. So you can see that here are 5 points which we will study in this chapter, and these points are circulatory system, then after cardiovascular system, circulation of blood in heart, then after lymphatic system, then after blood group. So in circulatory system we will discuss with circulation, how the system is responsible for circulation of blood, as excretory system, digestive system, respiratory system, all other system, circulatory system is also the part of body. Jahan pe system ki baat aa ja rahi hai, wahan pe numerous things responsible है, means बहुत सारी चीज़ें हैं जो responsible होंगी, means इसमें कई सारी चीज़ों का combination होगा. Now the second one is cardiovascular. Cardiovascular में क्या होता है? Cardio means होता है blood से related, ठीक, blood या heart से related. जहाँ heart की बात की जा रही है वहाँ पे हम कार्डियो यूज़ करते हैं, क्योंकि जो हमारा हार्ट होता है वो बना होता है कार्डियक सेल से. हमारा जो हार्ट होता है वो कार्डियक सेल से बना होता है, इसलिए हम इसको कार्डियो के सेंस में कहते हैं. वैस्कुलर आप याद कर रहे होंगे कि प्लांट्स में हमने वैस्कुलर बंडल्स पढ़ा था, जिसमें प्लांट्स में हम जाइलम और फ्लोएम को देखते थे. जाइलम क्या करता था? वाटर का ट्रांसपोर्टेशन करता था, वहीं पे फ्लोएम जो था वो फूड का ट्रांसपोर्ट करता था. सो हियर वैस्कुलर इज व्हाट? वैस्कुलर इज बेसिकली यूज्ड फॉर ट्रांसपोर्टेशन ऑफ मिनरल्स, न्यूट्रिएंट्स एंड अदर फूड प्रोडक्ट्स, ओके? सो वी विल डिस्कस दिस ट्रांसपोर्टेशन ऑफ different things in this cardiovascular system. Now the third topic is circulation of blood in heart. So we will discuss how circulation of blood occurs in our heart. Then after lymphatic system, there is another fluid present in our body, that is lymph. So lymph ki bhi hum condition ko padhenge. Then after we will discuss the blood group, ki hamara blood group jo AB एंड ओ, चार तरह के ब्लड ग्रुप्स होते हैं, वो कैसे आ रहे हैं और क्या कंडीशन होती है उनमें, ओके? सो वी विल डिस्कस ऑल दीज थिंग्स इन दिस चैप्टर, क्लियर? सो प्रोसीडिंग फर्दर, हियर इज अ क्वेश्चन फॉर यू. इट इज सेइंग दैट हियर इज अ फिगर एंड यू हैव टू रिकॉग्नाइज दैट फिगर, दैट विच टाइप ऑफ सिस्टम इज दिस. So you can see if there are two kidneys are present, and you can also see that ureter is present, urethra is present.
So what is that? This is excretory system. Okay? जहाँ पे दो किडनी की बात की जाएगी तो वहाँ पे आप सीधा बोल देंगे कि जो excretory system है उसी में ये दोनों चीज़ें आती हैं, तो ये हमारा excretory system है. So first question is, identify the name of system shown in the given figure. Your answer will be excretory system. Then after second question is that, state the important function of the given system in our body. You have to state the important functions of this system. So the important functions of this system is purification of our blood. Okay? क्या करता है ये? हमारे ब्लड का जो टॉक्सिक सब्सटेंस है उसको रिमूव करता है, यानी प्यूरीफाई करता है. नाउ द मेन टॉपिक ऑफ द चैप्टर इज सर्कुलेटरी सिस्टम. सो सर्कुलेशन मीन्स होता क्या है, सर्कुलेशन होता क्या है, पहले तो हम ये देखेंगे. सर्कुलेशन मीन्स होता है कि किसी भी मटेरियल का एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसपोर्ट होना. ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह पे मटेरियल्स का ट्रांसपोर्ट होना किसी बॉडी के अंदर, किसी क्लोज्ड कंडीशन के अंदर सर्कुलेशन कहलाता है. सो वी विल रीड, हियर इट इज. The process of transport of different materials to the different part of the body is called circulation. So clear हो गया हमें कि transport different materials का body के different parts में circulation कहलाता है. And the associated transport system is called circulatory system. और जो ये circulation के साथ जो एक system जुड़ा हुआ होता है इस transport के लिए, उस सिस्टम को हम कहते हैं सर्कुलेटरी सिस्टम. डिफरेंट पार्ट्स इन्वॉल्व इन द सर्कुलेटरी सिस्टम आर ब्लड, ब्लड वेसल्स, वेन्स, कैपिलरीज एंड आर्टरीज. कह रहा है कि बहुत सारे अलग अलग चीज़ें हैं जो इस सर्कुलेटरी सिस्टम में इन्वॉल्व होती है. बहुत ऐसे पार्ट्स हैं जो इस सर्कुलेटरी सिस्टम में इन्वॉल्व होते हैं. वो है ब्लड, ब्लड वेसल्स. ब्लड एक हो गया, ठीक है. ब्लड वेसल्स मतलब किस में ब्लड जाएगा? ब्लड तो फ्लूइड है, वो एक लिक्विड जैसा, फ्लूइड जैसा चीज़ है. वो किसके अंदर जाएगा और कैसे जाएगा इसके लिए ज़रूरी है ब्लड वेसल्स की. तो ब्लड वेसल्स जो हैं ये जैसे पाइप होती है, पाइप में पानी जा रहा है कुछ इस तरह से, पाइप जैसे पाइप नुमा होते हैं ये. तो जो वेसल्स हैं वो तीन होती हैं, एक वेन्स, दूसरी कैपिलरीज एंड तीसरी आर्टरीज. ठीक है, तो हमारे पास एक हो गया ब्लड, दूसरा हो गया ब्लड वेसल्स एंड तीसरा हो गया हार्ट. ओके, फर्स्ट वन इज ब्लड, दिस वन ब्लड, देन आफ्टर ब्लड वेसल्स. इन ब्लड वेसल्स वी हैव थ्री थिंग्स, वेन्स, कैपिलरीज एंड आर्टरीज. देन आफ्टर थर्ड वन इज हार्ट. So all these things are comprised in the circulatory system. Circulatory system comprises the cardiovascular system. What it is saying that cardiovascular system मैंने पहले बताया क्योंकि इसमें heart involved है और heart जिस cell से बना होता है, जिस type की muscle से बना होता है वो होती है cardiac muscles. इसलिए इसको कार्डियो बोला गया. और वैस्कुलर मींस होता है ट्रांसपोर्टेशन का काम हो रहा हो अगर, तो जो जाहिर सी बात है कि हार्ट में ब्लड आएगा डीऑक्सीजनेटेड, मतलब ऑक्सीजन जिसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ज़्यादा होगी वो ब्लड आएगा और साफ़ सुथरा ऑक्सीजन वाला ब्लड बाहर जाएगा. तो यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन जैसा हो रहा है इसलिए इसको कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम कहा गया है. ओके, एंड लिम्फैटिक सिस्टम. लिम्फ क्या है? लिम्फ भी एक तरह का फ्लूइड है जो हमारी बॉडी में प्रेजेंट होता है. ठीक है, लिम्फ आप पढ़ेंगे आगे चल के कि जो हमारे अंदर इम्यूनिटी होती है, जो हम इम्यूनिटी होती है, जैसे इस समय कोरोना वायरस चल रहा है तो लोग कह रहे हैं कि जिसकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी उसको कोरोना वायरस
अटैक नहीं कर पाएगा, उसके अंदर नहीं आ जा पाएगा। क्यों? क्योंकि इम्यूनिटी उसकी स्ट्रांग है। तो इम्यूनिटी किससे स्ट्रांग होती है? लिम्फोसाइट सेल से। तो वो लिम्फोसाइट सेल्स क्या होती हैं? वो लिक्विड जैसा होता है, जैसे ब्लड होता है वैसे ही लिम्फोसाइट्स भी होते हैं। लिम्फोसाइट्स आर ऑल्सो प्रेजेंट इन ब्लड। सो ये लिम्फेटिक सिस्टम जो है, इसमें इम्यूनिटी प्रोवाइड करने वाला ये एक तरह से सिस्टम हम इसको कह सकते हैं। तो हम इसको भी आगे इसमें रीड करेंगे। ओके, नाउ थर्ड, आफ्टर दैट इट इज सेइंग दैट कार्डियोवास्कुलर सिस्टम कंप्राइजेस ऑफ थ्री मेजर पार्ट्स, दैट इज ब्लड, ब्लड वेसल एंड हार्ट। दीज थ्री थिंग्स आर मेजर पार्ट ऑफ कार्डियोवास्कुलर सिस्टम। नाउ वी विल सी द ब्लड। व्हाट इज दैट ब्लड? ब्लड इज अ रेड कलर्ड फ्लूइड कैरीड ऑक्सीजन टू ऑल द पार्ट ऑफ द बॉडी फ्रॉम द लंग्स and takes carbon dioxide from different parts of the body to the heart for purification। कह रहा है कि ब्लड जो है वो एक रेड कलर का फ्लूइड है। जैसे आपका हाथ पैर कहीं कट जाता है तो आप देखते हैं रेड कलर का फ्लूइड निकलता है, तो वो क्या है? वो ब्लड है। सो ब्लड इज अ रेड कलर्ड फ्लूइड जो कि हमारे पूरे बॉडी में फैला हुआ है। ये लंग्स में जाता है, लंग्स के पास से ऑक्सीजन लेता है। आपको पता है आप सांस लेते हैं तो आप लंग्स में एयर जाता है, वहाँ से ऑक्सीजन ब्लड ले लेता है और वो ऑक्सीजन ब्लड अपने साथ ले करके बॉडी के सारे पार्ट्स में ले जाता है। बॉडी के सारे पार्ट्स उस ऑक्सीजन को रिसीव करते हैं और अपना वेस्ट मटेरियल जो कि कार्बन डाइऑक्साइड है वो ब्लड में छोड़ देते हैं, ठीक है। और फिर ब्लड के जरिए वो कार्बन डाइऑक्साइड लंग्स तक जाता है और फिर हमारे सांसों के द्वारा बाहर चला आता है, क्लियर। सो ब्लड का काम क्या है? ब्लड पूरे बॉडी में फैला हुआ है, पहली चीज़। सो ब्लड क्या करता है? लंग्स के पास से गुजरता हुआ ऑक्सीजन को लेकर के पूरे बॉडी में जाता है और फिर वो पूरी बॉडी का कार्बन डाइऑक्साइड जो कंटेंट है अपने साथ लेकर के लंग्स तक आता है और जिससे जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो बॉडी के बाहर हमारे फेफड़ों के ज़रिए बाहर आ जाता है। सो क्या करता है दूसरी चीज़? ब्लड का काम है कि वो ब्लड, जो ब्लड है उसको हार्ट के पास ले जाता है प्यूरिफिकेशन के लिए। जो ऑक्सीजन का बाइंडिंग होना है ब्लड में और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना है, ये काम हमारे हार्ट के पास होता है। आपको पता है जो हमारा सीना मतलब होता है उसमें दोनों साइड में हमारे फेफड़े होते हैं और सेंटर में हमारा हार्ट होता है। तो उन्हीं फेफड़ों में ऑक्सीजन आता है, वहाँ से वो हार्ट बीच में है जहाँ पर बाइंडिंग हो रही है ऑक्सीजन की और ब्लड की, और फिर आगे बॉडी में ब्लड ऑक्सीजन को ले जाता है। नाउ ब्लड कंसिस्ट ऑफ टू मेन कंपोनेंट्स, ब्लड प्लाज्मा एंड द ब्लड कॉर्पसल्स और ब्लड सेल। जो ब्लड होता है उसमें दो मेन कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। जो ब्लड होता है आपका उसमें दो मेन कंपोनेंट होता है। पहला होता है ब्लड प्लाज्मा, ठीक है, और दूसरा होता है ब्लड कॉर्पसल्स, ठीक। ब्लड प्लाज्मा क्या होता है? ये एक लिक्विड कंपोनेंट है बॉडी का जो सिंपली ब्लड सेल्स को अपने साथ मिला करके रखता है। जैसे अगर हम एग्जांपल ले लें कि पानी है, पानी में आप चीनी घोल दीजिए, तो पानी ने क्या किया है? चीनी घुलने के बाद पानी ने चीनी के कंटेंट को अपने आप में मिला लिया है। वैसा ही काम ब्लड प्लाज्मा का होता है। ब्लड प्लाज्मा एक लिक्विड है, लिक्विड कंपोनेंट है जो ब्लड के कॉर्पसल्स जो है उनको अपने साथ बाइंड करके अपने साथ रखे हुआ होता है, ठीक। नाउ द ब्लड कॉर्पसल्स, जो ब्लड कॉर्पसल होते हैं वो तीन तरह के होते हैं, रेड ब्लड सेल, वाइट ब्लड सेल और प्लेटलेट्स। रेड ब्लड कॉर्पसल्स, वाइट ब्लड कॉर्पसल्स दैट इज WBC एंड RBC, थर्ड वन इज प्लेटलेट्स।
अब हम देखेंगे रेड ब्लड सेल्स क्या होते हैं। द रेड ब्लड सेल्स आर डिस्क लाइक स्ट्रक्चर, ठीक है, कह रहा है दे आर डिस्क लाइक स्ट्रक्चर कंटेन्स द रेड पिगमेंट कॉल्ड हीमोग्लोबिन विच हेल्प इन ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन थ्रू आउट द बॉडी। आप देख रहे हैं ये एक डिस्क लाइक स्ट्रक्चर्स आपको यहाँ पे दिख रहे हैं ये सारे, ये क्या हैं, ये सब, ये यहाँ पे ये सब हैं रेड ब्लड सेल्स। ये डिस्क लाइक होते हैं, मतलब ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है आरबीसी का, ये कुछ इस तरह से, ऐसा स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से, इधर भी दबा हुआ होता है और इधर भी दबा हुआ होता है, तो इस तरह का स्ट्रक्चर होता है डिस्क लाइक, जो अपने साथ रेड पिगमेंट हीमोग्लोबिन को अपने साथ रखता है, ठीक है। सो रेड ब्लड सेल्स आर डिस्क लाइक स्ट्रक्चर, दे कंटेन रेड पिगमेंट, दैट्स व्हाई दे आर रेड, दिस इज रेड कलर एंड इन दिस देयर इज हीमोग्लोबिन, क्लियर। दीज हेमोग्लोबिन्स हेल्प्स इन ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन थ्रू आउट द बॉडी। क्या होता है, हेमोग्लोबिन का जो स्ट्रक्चर होता है वो कुछ इस तरह का होता है, ऐसे चार होते हैं, चार चैम्बर्स होते हैं, ठीक है, और बीच में ऐसे पूरा कलर्ड होता है। तो क्या करता है, यहाँ पे इसमें बाइंडिंग साइट्स होती हैं, ठीक है, हेमोग्लोबिन में, ये हेमोग्लोबिन का स्ट्रक्चर है, ध्यान देंगे। क्या करता है ये, ऑक्सीजन को यहाँ पे इसमें, इसमें और इसमें, यहाँ पे ये ऑक्सीजन को बाइंड करता है, क्लियर। कुछ इस तरह से स्ट्रक्चर होता है इसका, इस तरह से, और इसमें आकर के ऑक्सीजन जो होता है वो बाइंड होता है, क्लियर। सो हेमोग्लोबिन हेल्प्स इन ऑक्सीजन ट्रांसपोर्टेशन थ्रू आउट द बॉडी। नाउ सेकेंड वन इज वाइट ब्लड सेल्स। नाउ वी विल डिस्कस वाइट ब्लड सेल्स। दीज आर कलरलेस ट्रांसपेरेंट ब्लड सेल्स। वाइट ब्लड सेल्स का नाम जैसे कि वाइट है, इसलिए ये कलरलेस होते हैं, पानी के जैसा। जैसे आपका कभी कभी हाथ छिल जाए, ऊपर की चमड़ी जो है वो उजड़ जाए, तो आप देखेंगे वाइट वाइट पिगमेंट्स निकलते हैं, दे आर वॉट, दे आर वाइट ब्लड सेल्स। सो दीज WBCs आर कलरलेस, ओके। देन आफ्टर दे आर ट्रांसपेरेंट लाइक वाटर, दे आर ट्रांसपेरेंट एंड they do not have any pigment like hemoglobin, that's why they are white. They helps our body to fight disease and another infection. जो WBC है उसका काम क्या है, ये diseases और other infections से हमारी body को बचाती है, ठीक है। RBC का काम था transportation, oxygen का transportation, और आगे आप पढ़ेंगे कि जो minerals है उसका भी transportation होता है। सो एंड WBC का वर्क क्या है, ये डिजीजेज एंड अदर इन्फेक्शन से हमारी मदद करती है। थर्ड वन इज़ प्लेटलेट्स। प्लेटलेट्स आर स्मॉलेस्ट सेल इन द बॉडी दैट आर कलरलेस एंड इररेगुलर इन शेप, ठीक। कह रहा है कि प्लेटलेट्स जो है वो स्मॉलेस्ट सेल हैं बॉडी की, और वो कलरलेस होती हैं, इररेगुलर होती हैं, एंड जो ब्लड का थक्का जो जमता है, क्लॉटिंग होता है, वो उसमें हेल्प करती हैं। आपने देखा ये RBC है, ये जो ये ब्लू वाले हैं ये सब, ये WBC हैं, और आप ये देख रहे हैं कि कुछ एकदम से इररेगुलर शेप वाले हैं, ये प्लेटलेट्स हैं, क्लियर। तो आपको क्लियर हो गया WBC, RBC और प्लेटलेट्स का स्ट्रक्चर एंड फंक्शन। नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस सम अदर थिंग्स। You can see that here it is written amazing but true. Here it is written. So you can see that if we open up all the arteries, capillaries and veins present in an adult. कह रहा है एक adult में जो arteries हैं, capillaries हैं और veins जो हैं, अगर आप उसको खोल के रख दें फैला करके, तो वो करीब 100,000 किलोमीटर तक फैल जाएंगी। सोचिए आपकी बॉडी के अंदर कितने कॉम्पैक्ट तरीके से ये बधी हुई हैं। सो स्टूडेंट्स, वी हैव डिस्कस टिल अमेजिंग बट ट्रू, एंड द नेक्स्ट टॉपिक विच वी विल डिस्कस
is blood vessels. So that's all for today. We will discuss the new things from next video. So your main assignment work is write 3 types of blood, write the components of blood and their function. Clear? So thank you.